दोस्तों नमस्कार। आज मैं फिर से अपने योगा और प्राणायाम के वीडियो में एक नए योगासन के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो आज मैं जिस योगासन के बारे में डिस्कस करने जा रहा हूँ उसका नाम है उज्जयी। और ये उन लोगों के लिए है जिनको स्लीप एपीनिया है या जिन्हें रात में सोते समय बहुत ज़्यादा खर्राटे आते हैं। तो खर्राटे का कोई दवाई नहीं है और मैं आपको ये बता सकता हूँ कि योगा प्राणायाम से खर्राटे की समस्या बहुत 100% क्योर होती है। 100% क्योर होती है। खर्राटा पहले लोग कहते थे कि लोग जब सोते हैं और खर्राटे लेते हैं तो बहुत चैन की नींद सोते हैं। बट ये भ्रांति जो है ये टूट चुकी है, क्योंकि खर्राटे लेके सोने से लोग साउंड स्लीप नहीं कर पाते, ये तो प्रूफ हो चुका है। तो आइए मैं आपको खर्राटे की समस्याओं से जो भी लोग जूझ रहे हैं, क्योंकि जो सोते हैं उन्हें उनकी नींद जो है वो कंप्लीट नहीं हो पाती है, साउंड स्लीप नहीं होती है। सो के उठने के बाद वो थके थके से महसूस करते हैं। तो मेरे को भी ये समस्या थी और मैंने प्राणायाम योगासन से इस स्लीप एपीनिया और खर्राटे की समस्याओं को बहुत हद तक दूर कर चुका हूँ। तो आइए, खर्राटे के लिए मैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण योगासन बताने जा रहा हूँ, प्राणायाम बताने जा रहा हूँ, जिसका नाम है उज्जयी आसन। तो उज्जयी आसन करने का सबसे आसान तरीका है, आप गले को टाइट करके और श्वास को अंदर लेते हैं। और श्वास जब अंदर लेते हैं तो गले से एक आवाज़ आती है। गले से जब आवाज़ आती है, आवाज़ करके श्वास को अंदर ले और फिर उसको अपने चिन को कॉलर बोन से ऐसे टच करें। यथाशक्ति जितनी देर आप श्वास को रोक सकते हो अंदर आप रोकिए, और उसके बाद दाएं नाक को बंद करके बाएं नाक से श्वास को छोड़ते हैं। और ये जो क्रिया है ये आपका शुरू में 5 बार से शुरू करके आप इसकी संख्या को 21 बार तक बढ़ा सकते हैं। तो मैं आपको करके बता रहा हूँ। तो इस क्रिया को आप लगातार करें। जिन्हें अगर लंबा शुरू में परेशानी हो रही हो लंबा श्वास खींचने में गले से, तो छोटे छोटे अंतराल, छोटे छोटे श्वासों से भी कर सकते हैं। और जब आप रेगुलर करेंगे तो निश्चित रूप से इसकी अवधि बढ़ेगी और आप इस प्राणायाम को अच्छी तरीके से कर पाएंगे। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप इस प्राणायाम को अपनी दिनचर्या में शामिल करेंगे। और आप अगर स्नोरिंग, खर्राटे, स्लीप एपीनिया से जूझ रहे हैं तो निश्चित रूप से आप इससे लाभ पाएंगे और आपका ये प्रॉब्लम दूर हो जाएगा। नमस्कार।